अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं रोज़ ये अल्लाह की दुई नेमतों को देखता हूँ, इधर भी उधर भी, फसलों को भी, पहाड़ों को भी, दरख्तों को भी। भाई कल अल्लाह मुझसे भी पूछेंगे, भाई मैंने आपको दुनिया के अंदर भेजा था और मेरी दुनिया के अंदर बनाई हुई दुनिया के अंदर आपने क्या देखा, आपको क्या लगा, मेरी खुदाई में क्या नज़र आया, मेरी खुदाई के अंदर आपको क्या आपके दिल को तसल्ली मिली, मेरी खुदाई में कोई आपको ज़रा बाल बराबर भी शक। भाई हम तो भी इंशाअल्लाह ये नाज रखते हैं और ये घमंड हमारे अंदर तो यही घमंड है। भाई मैं हमेशा यही कहता हूँ, मेरे अंदर ये घमंड है कि बस अल्लाह का बंदा हूँ और रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास बंदा हूँ और उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। बस ये मेरे अंदर घमंड है, मेरे अंदर ये गुरूर है। मैं इस नखरे नाज में अपनी ज़िंदगी जी रहा हूँ कि इंशाअल्लाह मैं उस नबी का उम्मती हूँ जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत करते थे। उनकी वसालत से मुझे बशक देंगे। मैं कोशिश करता हूँ मेरे से कोई गलतियाँ ना हो, मेरे से कोई गुनाह ना हो। अगर हो भी गए जानबूझ के जाने में, भाई हम मिट्टी के बने हैं, बंदा वो तो इंसान ही नहीं जिससे गलती ना हो। ठीक है, हम तो फरिश्ते तो हैं नहीं, हम तो इंसान हैं, हमसे अक्सर गलतियां हो जाती हैं। तो रब्बुल इज़्ज़त हमें उन गलतियों को माफ़ फरमाए, उस नबी के सदक़े, अपनी कुदरत के सदक़े, अपनी ज़ात के सदक़े, अपनी खुदाई के सदक़े। ठीक है जी, अपनी कारसाजगी के सदक़े। बड़ा दिल खुश होता है तन्हाई में आकर जब रब्बुल इज़्ज़त की बनाई हुई कायनात को देखते हैं, हम हर शय को देखते हैं। तो भाई बनाने वाले की तो तारीफ़ है, वाक़या रब्बुल इज़्ज़त इबादत के लायक हैं, तारीफ़ के लायक हैं, इसमें कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। तो कल हम भी दिल धड़क कर एकदम थक कर के दिन महशर में जब रब्बुल इज़्ज़त या कब्र के अंदर हमसे सवाल जवाब करेंगे, बता मेरे बंदे तूने दुनिया में क्या देखा, तो मैं तो दिल खोल कर उस नबी के उम्मती होने के साथ साथ ये कह दूँगा, अल्लाह तेरी बनाई हुई कुदरत बेनियाज थी, तूने रब्बुल आलमीन दुनिया के अंदर हर शय को बना दिया था। मैं किस किस नियामत का शुक्रिया अदा करूं, किस किस का बयान करूं, मुझसे नहीं हो पाएगा। एक हो तो भी करोड़ों, है ना, खरबों, एक एक से बढ़कर एक एक नियामत, एक एक बढ़कर जो था मौजज़ा देखा। तो रब्बुल इज़्ज़त के सामने जब हम ये अपना बयान, रब्बुल इज़्ज़त भी खुश होंगे हम पे कि मेरे बंदे को चलो इतना एहसास तो है, इसको इतना तो पता चला कि मेरी खुदाई है, मैं कारसाज हूँ, मैं कादिर हूँ, है ना, मैं रहीम हूँ, मैं करीम हूँ। तो इंशाअल्लाह कोई शक नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करीम है, गफूर और रहीम है। भाई इस वक्त मैं अपने फसल को देखने आया हूँ। मैं जब भी आता हूँ और हमेशा मेरी एक मैं तो जाहिल इंसान हूँ, पर मैं हर अपने साथी से, हर अपने दीन के रिलेशन से जुड़े हुए हर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, गैर मुस्लिम से भी, हर एक से मेरी यही फरियाद है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद भेजते रहो। भाई जितना भी हो सके दुरूद भेजते रहो। ठीक है, दुरूद एक ऐसी चीज़ है, रब्बुल इज़्ज़त उस दुरूद के सदक़े यानी कि हमारी आखिरत को रोशन कर देंगे और कब्र के अंदर हमारे कफन तक को दाग नहीं लगेगा। भाई दुरूद की इतनी बड़ी फजीलत है। ठीक है, और एक चीज़ और बताऊं, दुरूद पढ़ने से आपके ऊपर कर्जा नहीं रहेगा, आप किसी के कर्जदार नहीं रहेंगे और आपको किसी चीज़ की भी परेशानी नहीं होगी और बंद काम आपके खुल जाएंगे। इंशाअल्लाह हर तरफ से आपको रास्ता मिलेगा, खैर व बरकत मिलेगी। और 4 कुलों का विर्द दुरूद शरीफ के साथ साथ, कोई जादू, कोई हसद, कोई बुग़्ज़, कोई खबीस किसी तरह का भी आपके ऊपर सवार नहीं होगा सिवाय रब्बुल इज़्ज़त के। ठीक है जी, तो रब्बुल इज़्ज़त का साया हम पे बना रहे। आमीन सुम्मा आमीन। दुआ में याद रखना, मैं हर वक्त आपके साथ जुड़ा रहूँगा जब तक ज़िंदगी है इंशाअल्लाह। मेरे इन वीडियो को, मेरे इन बातों को सवाब की नीयत से शेयर करना, लाइक करना। ठीक है जी, तो अल्लाह ताला आप सबको इज़्ज़त और ईमान सलामती से नवाजें और मेरे हक़ में भी दवा करना। ज़िंदगी 4 दिन, 2 दिन, 1 दिन, खुदा बेहतर जानता है कब हमें आखिरी घूंट, आखिरी कदम उठाना पड़े। तो रब्बुल इज़्ज़त कलमा शहादत वाली मौत अता फरमाए। आमीन।